वेलकम फ्रेंड्स। स्वागतम दोस्तों। आज का वीडियो आपको प्रेगनेंसी में कौन सी दवाएं यूज की जा सकती है, मेडिसिन यूज इन प्रेगनेंसी की सीरीज का वीडियो है, जो कि 3rd नंबर वीडियो है। इसमें हम जानेंगे कोल्ड और कफ अगर किसी महिला को हो जाए तो कौन सी दवाएं उसके लिए अनसेफ है और कौन सी सेफर अल्टरनेटिव है। साथ ही इसके अलावा जो एंटी एलर्जिक मेडिसिन है कौन सी प्रेगनेंसी में अनसेफ रहती है और सेफ रहती है। ये बातें इस वीडियो में जानने के लिए वीडियो को पूरा देखें, जिससे कि आपको सभी दवाओं के बारे में जानकारी मिल सके। तो बिना किसी टाइम का आज का वीडियो शुरू करते हैं। मैं हूं आपका दोस्त मोहित और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन। चलिए आज से कुछ नया सीखते हैं। हेलो फ्रेंड्स, नमस्ते दोस्तों। कोल्ड एंड कफ जो बीमारी है इसे आप जुकाम कहते हैं, जिसमें हमारे नाक में म्यूकस हो जाता है, साथ ही फेफड़ों में कंजक्शन हो जाता है, जिसमें श्वास लेने में परेशानी होती है और बार बार खांसी चलती है। तो ऐसे ट्रीटमेंट में आपको एंटी टिश्यू या एक्सपेक्टोरेंट या कफ सप्रेसेंट मेडिसिन दी जाती है और इसके अलावा कुछ एंटी एलर्जिक मेडिसिन दी जाती है, जिससे कि कंप्लीट ट्रीटमेंट हो जाता है। लेकिन सामान्य जो पेशेंट होते हैं उसके अलावा जो प्रेग्नेंट वुमेन्स होती है, इन दोनों के ट्रीटमेंट में कुछ फर्क रहता है। वही हम इस वीडियो में जान लेते हैं कौन सी मेडिसिन जो सामान्य व्यक्ति ले सकते हैं लेकिन प्रेग्नेंट वुमेन नहीं ले सकती, मतलब अनसेफ मेडिसिन जो प्रेगनेंसी में नहीं दी जा सकती। कॉमन जो आप इस स्लाइड में देख पा रहे हैं, कोडीन, डेक्स्ट्रोमेथर्फेन। दोस्तों ये मेडिसिन जो है आप अगर टेबलेट फॉर्म में या सिरप फॉर्म कोई भी फॉर्म हो नहीं ले सकते। इसके अलावा ब्रोमहेक्सिन, अदर जो एक्सपेक्टोरेंट उसकी अगर बात की जाए तो अमोनियम क्लोराइड, गुआफेंसिन, एम्ब्रोक्सोल, सोडियम सिट्रेट, पोटेशियम सिट्रेट, ये कोई भी मेडिसिन का टेबलेट फॉर्म या सिरप फॉर्म दोनों में ही प्रेगनेंसी में नहीं दी जा सकती। साथ ही जो अमोनियम क्लोराइड ये कभी भी अकेली या सोडियम सिट्रेट, पोटेशियम सिट्रेट अकेली प्रिपरेशन में नहीं आती, ये कॉम्बिनेशन में आती, तो उस समय में भी यह दवा बिल्कुल पेशेंट को नहीं दी जा सकती। ये बिल्कुल अनसेफ मेडिसिन है। बिल्कुल आप इस स्लाइड में देख लीजिए दोस्तों, जिससे कि आपको पता रहे कौन सी मेडिसिन आपको दी जा रही है जो बिल्कुल आपके लिए सेफ नहीं है। तो दोस्तों अगर ये जो कॉमन यूज ली जाने वाली सभी दवाइयां अनसेफ हो गई है, तो वो कौन सी दवाइयां हैं जो प्रेग्नेंट वुमन को दी जा सकती है। तो दोस्तों जो प्रेग्नेंट वुमन को दवाएं दी जाती है वो कोशिश की जाती है कम से कम टेबलेट फॉर्म या सिरप फॉर्म में दे, जो कि सिस्टमेटिक सर्कुलेशन में ब्लड में जाए। उसे टॉपिकल यूज के लिए या ऐसी कोई मेडिसिन दी जाती है जो आपको पर्टिकुलर प्लेस पे काम करते हुए ब्लड में नहीं जाए। तो इसी वजह से कोल्ड और कफ जो प्रॉब्लम रहती है फीमेल्स में प्रेगनेंसी में, तो उस समय डॉक्टर्स को ये गाइडलाइन दी रखी होती है कि आप उसे नेजल ड्रॉप ही ज्यादा प्रिस्क्राइब करें और बहुत ही ज्यादा आवश्यक होने पर दूसरी मेडिसिन प्रिस्क्राइब करें जो कि सेफ है, कैटेगरी ए या बी में है। तो जो इसके सेफल अल्टरनेटिव है अलग जो प्रेगनेंसी में दिए जा सकते हैं उसके बारे में अगर बात करें तो जो जाइलोमेटाजोलिन मेडिसिन है जो नेजल प्रिपरेशन में आती है, इसके अलावा ऑक्सीमेटाजोलिन और बुडेसोनाइड, ये तीनों ही जो नेजल प्रिपरेशन में अगर आएगी तो इन्हें आप प्रेगनेंसी में दे सकते हैं, जिससे कि जो नाक का म्यूकस है वो हट जाएगा, कुछ स्वेलिंग कम हो जाएगी और जो कफ है, खांसी है, उसमें भी कुछ रिलीफ होगा। तो ये कुछ मेडिसिन, इसके अलावा जो नॉर्मल सलाइन की नेजल ड्रॉप आती है वो भी पेशेंट को दी जा सकती है। तो दोस्तों ये सेफ मेडिसिन के बारे में मैंने बताया है। ये वैसे तो डॉक्टर के लिए बताई जाती है, फिर भी मैं आपको बता रहा हूँ क्योंकि पेशेंट को खुद को पता होना चाहिए कौन सी मेडिसिन हम ले सकते हैं। और एक विशेष बात दोस्तों, जो पेशेंट को मेडिसिन ली जाती है, पेशेंट को प्रिस्क्रिप्शन लिखा जाता है, उसके लिए अलग से एक गाइडलाइन निकली हुई डॉक्टर के लिए, उसके लिए मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा। जो वीडियो बना के उसके लिए लिंक आपको ऊपर आई बटन में दे दूंगा, डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। उसकी एक छोटी सी बात है, कोई भी मेडिसिन जो प्रेग्नेंट वुमन है ओवर द काउंटर बिल्कुल ही नहीं खरीदे, क्योंकि ओवर द काउंटर जो मेडिसिन आप खरीदते हैं बिल्कुल गारंटी नहीं है कि वो आपके लिए सेफ है। तो आप सिर्फ डॉक्टर से प्रिस्क्राइब करके ही दवा लें। अब जान लेते हैं वो कौन सी मेडिसिन है जो फीमेल्स को ड्यूरिंग द प्रेगनेंसी नहीं दी जा सकती और कौन से सेफर अल्टरनेटिव है। दोस्तों जब कोल्ड और कफ होता है तो केवल जो कफ एक्सपेक्टोरेंट सप्रेसेंट है इनसे काम नहीं चलता, हमें एंटी एलर्जिक कुछ ट्रीटमेंट साथ में देना होता है जो डॉक्टर बिल्कुल प्रिस्क्राइब करते हैं। तो जो कॉमनली प्रिस्क्राइब की जाती है और फीमेल्स के लिए अनसेफ है प्रेगनेंसी में, उसके बारे में जान लेते हैं। जिससे आप लिस्ट में देख रहे हैं, सेट्रिजिन जो मेडिसिन है ये बिल्कुल ही नहीं दी जाती है। लिवोसेट्रिजिन मेडिसिन, इसके अलावा फेक्सोफेनाडिन और आपको लोराटिडिन, एस्टेमिजोल, ये कुछ मेडिसिन है जो आपको प्रेगनेंसी में नहीं दी जाएगी, स्पेशली फर्स्ट ट्राइमेस्टर में, जिससे कि आपको कोई तरह का नुकसान नहीं हो। तो वो कौन सी मेडिसिन है जो प्रेगनेंसी में इस दौरान दी जा सकती, कोई एलर्जिक रिएक्शन हो जाए
तो भी दी जा सकती है। तो उसमें सिर्फ 2 मेडिसिन सेफर से बताई गई बिल्कुल, जो सेफर अल्टरनेटिव है, जिसे आप क्लोरफेंड्रामाइन मेलिएट कह सकते हैं, और दूसरा है जो प्रोमेथाजिन है। ये 2 ही मेडिसिन हैं जो बिल्कुल सेफ है प्रेगनेंसी में देने के लिए। तो यदि किसी को कोल्ड या कफ के लिए मेडिसिन के सपोर्ट ट्यूब की आवश्यकता पड़े तो यह दवाएं साथ में दे सकते हैं, और यदि किसी को एंटी एलर्जिक कोई प्रॉब्लम हो जाए तो ये एंटी हिस्टामिनिक टेबलेट है तो उन्हें यह दवाई दी जा सकती है। दोस्तों, वीडियो की शुरुआत में बताया था कि कोई भी टेबलेट नहीं दे सकते पेशेंट को, लेकिन बहुत ही ज्यादा आवश्यकता होने पर डॉक्टर द्वारा प्रिस्क्राइब की जाती है। तो दोस्तों, ये मैंने कफ एंड कोल्ड के लिए जो मेडिसिन है, साथ ही जो एंटी एलर्जिक मेडिसिन है, दोनों के बारे में बताया जो प्रेगनेंसी में बिल्कुल सेफ है, और यह जानना पेशेंट के लिए बहुत ही जरूरी है, इसलिए मैंने वीडियो बनाया था। और वैसे आपके डॉक्टर जो है बिल्कुल देख के ही देते हैं, आप डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन पे ही प्रेगनेंसी में कोई मेडिसिन ले। तो दोस्तों, ये कैसा लगा ये वीडियो, कितना हेल्पफुल रहा है, क्या क्या इसमें आपको एडिशनल चाहिए, मुझे कमेंट में जरूर बताएं। और आपने कभी ओवर द काउंटर कोई मेडिसिन प्रेगनेंसी में खरीद के लिए जो आपको नुकसान करिए, ये भी मुझे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं, जो किसी और के भी आप हेल्प कर पाएंगे। और वीडियो अगर आपको पसंद आया तो जरूर से इसको लाइक करो, ज्यादा से ज्यादा इसको शेयर करें। और अभी तक आपने अपने यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो नीचे दिए गए रेड बटन को दबाकर सब्सक्राइब कर दे, और जो पास में बेल आइकन है इसे भी दबाएं, जो आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन मुफ्त में आपको मिले और मुफ्त में मेरा वीडियो आप देख पाए। आप अपने दोस्त मोहित आदिज के साथ और देख लेते अपना यूट्यूब चैनल लर्न अबाउट मेडिसिन। थैंक यू फ्रेंड्स, टेक केयर एंड बी केयरफुल फॉर मेडिसिन यूजर्स।